नेक्स्ट फंक्शन सुपर कॉम्बी है, जिसमें टॉप एलिमेंट, बैक एलिमेंट, टर्बो फैन और माइक्रोवेव एक साथ काम करेंगे। प्रीसेट टाइम 5 मिनट्स, प्रीसेट वॉटेज 400 वॉट, प्रीसेट टेम्परेचर 110 डिग्रीज। टाइम सेट करने के लिए टाइमर प्रेस कर प्लस माइनस से डिजायर्ड टाइम ले लें। सब फंक्शन की प्रेस कर प्लस माइनस से वॉटेज सेट कर सकते हैं। मैक्सिमम वॉटेज 600 वॉट, मिनिमम वॉटेज 200 वॉट। टेम्परेचर सेट करने के लिए सब फंक्शन की दोबारा प्रेस करें, टेम्परेचर ब्लिंक करेगा। प्लस माइनस से टेम्परेचर सेट कर सकते हैं। मैक्सिमम टेम्परेचर 200 डिग्रीज, मिनिमम टेम्परेचर 110 डिग्रीज। लास्ट बटन प्रेस कर ऑन करें। कुकिंग खत्म होने के बाद एंड शो करेगा। 3 बीप के साथ अवन बंद हो जाएगा।